ये यंग है, ये सब वो यंग है जो उन्होंने कंडीशन क्लियर कर ली, जैसे वो खड़े ही यंग। इनसे सिर्फ आप ये पूछो कि आपको क्या प्रॉब्लम थी और डॉक्टरों ने क्या बोला था, आप इनसे आप इंटरव्यू लें। क्या सर मेरे को 3 साल हो गए। क्या हुआ था आपको? मेरे को चक्कर आते थे और मेरे ये ना ऐसे हाथ भी लगता था, ये पूरा दर्द रहता था इसमें। डॉक्टर से दिखाया है? डॉक्टर मैंने सब दिखाया, उन्होंने 3 साल दवाई खाई मैंने। MRI का वो ऑपरेशन बोला गया सर बेटा। क्या बोला? ऑपरेशन बोला सर, बोला कि यहाँ से ये प्लेट चेंज हो गई आपकी। मैं बहुत रोया फिर वहाँ पर। मैंने कहा घर आके बताया, मैंने डॉक्टर को दिखाया, वहाँ ने कहा बेटा फिर मैं दोबारा गया, उन्होंने 6 महीने बाद दवाई खा ली। मैंने कहा यार ऐसे कैसे पॉसिबल है, मैं मर जाऊंगा, मैं ये काम नहीं कराऊंगा भैया, प्लेट डलवाने का चक्कर नहीं है। मैं इनको फॉलो कर ही रहा था कार से, मैं सर कोसी कला से आया, मैं इनको फॉलो कर रहा था। मैं फिर एक दिन मैंने कहा बहुत मूड खराब था, मैं आ गया इनके पास। उसके बाद सर्वाइकल से फिर कहाँ नीचे तक दर्द आया? सर यहाँ तक दर्द रह रहा था पूरा मेरे को। अब मेरे को ये सारे दर्द, ये तो सब खत्म हो गए, दर्द वगैरह सब कुछ मेरे। अब थोड़ी बहुत से मुड़ी थी सब कुछ, मेरे को कोई दिक्कत नहीं सर। अच्छा, कोई चक्कर आता आपको? अब कुछ नहीं आता सर। उन्होंने बोला कि मेरे को बार बार बोला कोई दिक्कत नहीं सर मेरे को, कि ऑपरेशन ही विकल्प है। मैं यहाँ आया हूँ, मेरे को फर्स्ट में थोड़ी तकलीफ हुई, यहाँ उन्होंने ट्रीटमेंट दिया, लेकिन फर्स्ट दिखाया जी। फर्स्ट बार आप कहाँ दिखाए? सर ब्रिज नर्सिंग होम दिखाया है मैंने। अच्छा, कोसी कला में ही है, और एक KD मेडिकल हॉस्पिटल है बहुत बड़ा, यहाँ भी दिखाया मैंने। काशी के स्पेशलिस्ट डॉक्टर थे? हाँ जी, स्पेशलिस्ट कोची के थे? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। काशी के स्पेशलिस्ट डॉक्टर थे वो किस चीज का स्पेशलिस्ट? न्यूरो सर, हड्डी का देखते हैं ना ये भी डॉक्टर है? हाँ जी, ने पूछा। तो फिर उन्होंने मेरे से बोला फोन पे, सर फोन आया उनको दोबारा कि ऑपरेशन में आपका 40,000 लगेगा। मैंने सर मैं तो नहीं दे सकता। 40,000 बोले तो बोले कि कंफर्म ठीक हो जाएगा ऑपरेशन करना? हाँ जी, हाँ जी। वो ये बोला था कि हमारा काम है ऑपरेशन करना, लेकिन ये हम कंफर्म नहीं कर सकते, आप हो सकते नहीं हो सकते। मैंने कहा सर कोई उम्मीद नहीं है। फिर मैं यहाँ मैं अपने बाबा को भी लेके आया था, वो आए थे उस दिन। अभी डॉक्टर साहब कितना इनका एक बार सुना लीजिए, ये बाबा को भी लेके आए थे 80 साल में, 80 साल की उम्र है, उनकी कंडीशन उनको भी मतलब एकदम एक थेरेपी ली थी बस सबने एक ही दिन। उनको बहुत आराम है, घर ट्रीटमेंट चल रहा है। कैसे हुआ था उनको? मतलब वैसे तो कोई दिक्कत नहीं बॉडी में, लेकिन वो खड़ा नहीं हो जाता सर उम्र के दौरान। हाँ जी, हाँ जी। ब्लड सर्कुलेशन के इन्होंने बताया उस हिसाब से घर पे ट्रीटमेंट चल रहा है, वो आराम है काफी। अभी आपका महीने के महीने बताया हुआ? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। आपने बोला था लाने के लिए, लेकिन वो अब आए नहीं। अभी आपका क्या स्थिति है? सर मैं मोस्टली ठीक सा ही माना हूँ, परमात्मा के इतना आशीर्वाद। 15 दिन से यहाँ पर ट्रीटमेंट चला? 3 महीने हो गए। मैं अब 3 महीने बीच में नहीं आया था, क्योंकि मेरे को जॉन्डिस की प्रॉब्लम हो गई थी। मैं बीमार हो गया, मेरे को आप देखा 8-9 किलो वजन कम हो गया, मैं बहुत बीमार हो गया बीच में। तो परमात्मा का आशीर्वाद। दूसरी बार आने वाले पास? जी जी, दूसरी बार आने वाले। हमने पहली बार देखा होगा, क्या बोला होगा आपको? आपने बोला था आपको टाइम लगेगा, नसें कमजोर है आपकी काफी। मैंने कहा इतना टाइम तो नहीं लगना चाहिए। सबसे पहली बात ये टेंशन नहीं लगेगा। हाँ, ये तो मेरे को यहाँ ऐसा लगता था सर जैसे कि फटेगा, मतलब यहाँ मॉडरेशन रहता था दिमाग में, और यहाँ पे ये डिप्रेशन में चले गए बहुत भयंकर तरीके से। कभी कभी बहुत किस जैसा दर्द होता है सर 3 साल से नींद नहीं आती मेरे को, नींद नहीं आती। अब बोले तो अब तो सर हाँ आराम से इनका चेहरा अब आप खुश हैं? तो बस ये आगे बढ़ी है तुम्हारे अपने पिछले सोच के। सर मैं पिछले सोचा है खुश इसलिए हूँ कि मेरे उम्मीद नहीं थी कि मैं ठीक हो सकता हूँ, इम्पॉसिबल था मेरे लिए। अब मुझे लग रहा है जो भी भाई बहन ये सोचते रहे कि हम ऑपरेशन कराएं या पॉसिबल नहीं है, तो मैं ये कह रहा हूँ बिना दवाई गोली के इंजेक्शन के एक बार यहाँ चांस दे। जी, चांस लेना चाहिए। मैं कह रहा हूँ पहली बार में ही आराम मिल जाता है। अच्छा, कुछ लोग ये कहते हैं, जैसे कॉल से भी कहते हैं, या 8-8 में कुछ लोग ऐसे पेशेंट आते हैं हमारे जो 3-3 साल वीडियो देखते हैं। अब मैं जो कहता हूँ 3 साल वीडियो को देखिए आपने। एक पेशेंट आई थी 9 महीने बेड रेस्ट पे, बोलती है डॉक्टर बेड रेस्ट पे पड़ी 9 महीने, और 7 महीने से वीडियो देख रही। 9 महीने से बेड रेस्ट में, 7 महीने से वीडियो देख रही। बोले ऐसे क्यों? मुझे डर लगता था, ऐसा है मैं बेड रेस्ट में हड्डी नहीं थी। सुनो सर, भोजन में फिजियोथेरेपी के लिए 6 महीने, जिसका चार्ज था 6,000 रुपये महीने। 1% आराम नहीं। वो मशीन द्वारा होता होगा? हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी, कोई आराम नहीं। वहां से फिर मैंने KD में ली दोबारा से, तो डॉक्टर ने रिकमेंड किया कि यहाँ आप थेरेपी लेंगे। सर वहाँ लिए नहीं, वहाँ कुछ नहीं है। वही सर सेम है, 6,000 रुपये महीने होता है। अच्छा, अब तो टोटल आपने 20,000 लिया सर? 20,000 लिया टोटल। मतलब
जब आपको तो लगा हुआ कि अमाउंट ज्यादा कुछ सर वहाँ तो मैं कम से कम 50-60 हजार रुपये खर्च कर चुका था। तो आपको ऐसा एहसास नहीं हुआ? आराम ही नहीं था सर। आपने ये सोचा एक बार रिक्स आ भी जाए? हाँ जी मैं वो ऑटोमेटिक ही आ गया, ये मानो। अच्छा के पास कुछ लोग हमसे ये कहते हैं, देखिए मतलब वो क्या नाम है कमेंट करते हैं कि क्या नाम है आप एक वीडियो बनाते हैं, नहीं ऐसा करते हैं, नहीं। और क्या ये आपको अब उम्मीद है? कुछ लोग ये कहते हैं कि 2-4 महीने में फिर बीमार पड़ जाएंगे, 6 महीने में हम दोबारा बीमार नहीं परमानेंट इलाज है। आप दोबारा बीमार? किसने देखा? कल किसने देखा? परमानेंट मेरे को दर्द कल किसने देखा है? हाँ ये भी बात ठीक है। कल किसने देखा है? यही बात ठीक है। नहीं देखिए नहीं हम तो फिर भी ये कह देते हैं भरोसे पे सर देखो, हम तो ये बोला जी ये बात हुई अच्छी हम बात। तो इतना कहते सुनो 2-4-6 महीने में ये कूद के भाग के दौड़ के चोट लग मार के ये कैसे भी तकलीफ लिया सर आगे पेंटिंग लगेंगे इनकी अच्छा एक चीज और बड़ी दिक्कत थी मेरे को, जैसे मैं सांस लेता था ना मेरे को हुंकाई आती थी, हुंकाई। तो सर ने एक एक्सरसाइज बताई, उससे मेरे को 78% वो भी। अगला की किसी भी व्यक्ति अगर मौका देगा हाँ जी तो बेनिफिट मिलेगा, नहीं मैं ये कह सकता हूँ सर 100% मिलेगा, वो बंदा एक बार आएगा। वही चीज तो हम कह रहे हैं, अगला की कोई मौका दे जी तब लोग फायदा उठाते जी हैं। पैसा इम्पोर्टेंट नहीं है, इम्पोर्टेंट है अपनी लाइफ। अब इस जवानी कैसे जाती है तुम्हारी ये सोचो। सर मैं बहुत खुश हूँ सर। जवानी कैसे जाती तुम्हारी? जवानी चली जाती मैं वही चीज तो सब मुस्कान आ गई तो सर जवानी आ गई, जब मुस्कान आ गई तो सब आगे बिस्तर में पड़ गया या डॉक्टर जो करा ऑपरेशन कर दो उस पर क्या बीतेगी? सर मैं बहुत रोया था, ऑपरेशन का नाम सुनते मैं बहुत रोया था। रोने की बात है नहीं सर, उम्र क्या हो रहा है मेरा लाइफ में, मतलब कुछ हुआ किसी रोग से सफर करने लगा, अगला बोले कि लाजवाब। फिर भी सर मैंने ना डॉक्टर के चक्करों में 3 साल बहुत भुला दिए थे। इसका तो और वीडियो कितने दिन पहले देख रहे हैं हमारी वीडियो? फिर मैं देख तो काफी टाइम से रहा था लेकिन हिम्मत सी नहीं हो रही थी आने की। फिर मैं एक हिम्मत करके यहाँ पे आया। हम भी सर हिम्मत कर रहे हैं। सोच आप इनसे पूछ रहे हो कितने दिन पहले से देख रहे थे आप? बहुत टाइम पहले से देख तो मैं समझो कम से कम नहीं तो 18-19 महीने हो गए, जब आप वहाँ पे थे चौधरी ढाबा के पास, वहाँ से देख रहा था मैं। अब आप देख रहे थे, आपको भी ये उम्मीद होगी मेरी गर्दन में टूट जाए ऐसे करने में? अरे सर पहले दिन तो ऐसा लगा था कि ये हिस्सा अलग ही हो गया, ऐसा लग रहा था मेरे को, और अब ऐसा कुछ नहीं है। अब मेरी सिस्टर है, उनको भी दिक्कत है, मैंने आपसे बात की है हमने, तो वो भी हमारी भी हिम्मत नहीं हो रही थी, हम भी वीडियो आपका मेरी चार वाइफ महीने से देख रहे थे। अब वही तो मैं कहता हूँ, इनसे अब तुमसे कह रहा हूँ, गड़ का इलाज नहीं है, हिम्मत का इलाज है, पूरा गड़ वाला इलाज नहीं है, इसमें कोई भी चीज नहीं टूटती, कोई भी डिफेक्ट नहीं होता। नहीं। ये बताइए जैसे डॉक्टर बोलते हैं, सही करेंगे, सही करेंगे, बीमार करेंगे, कोई भी काम हिम्मत का है, हिम्मत का। कोई भी काम हिम्मत बस ये मैं कहता हूँ, पता है, इसीलिए मैंने वीडियो कट के कम कर दिया, डालना इंटरव्यू लेना चालू कर मैं ये कह रहा हूँ मुश्किल मुझसे 3 मिनट का गेम है पूरा, अगर 3 मिनट में झेल जाएंगे ना समझो हमारी लाइफ सेट है। कुछ नहीं है, है तो 3 मिनट 3 मिनट का गेम है मात्र, और 7 साल आदमी झेल सकता है, 3 मिनट नहीं झेल सकता, क्या आदमी का अथी है। सर बहुत बहुत धन्यवाद। जो कह रहे 3 जगह ऑपरेशन बोला मेरा अलग हाँ जी सर मैं बहुत वो कहना प्लेट डलेगी यहाँ से, प्लेट उन्होंने मुझे बोला प्लेट डलेगी, मेरे पास MRI है अभी भी। आज सुनो मेरी वीडियो पड़ी हुई है जिन्होंने ऑपरेशन करा दिया पैरालाइज हो गए, उनका इलाज किया। सोल्यूशन ही नहीं है सर, ऑपरेशन तो सोल्यूशन ही नहीं। मुझसे डॉक्टर नाराज होते तो मैं उनसे माफी मांग सकता मिनट सॉरी सब डॉक्टर से हूँ, सॉरी है, मैं माफी मांगता हूँ। मैंने कि ऐसा में इतना बड़ा ऊपर वाले ने नहीं बनाया, मैं आपसे बहुत छोटा हूँ। बिल्कुल सर। मैंने कि अगर मेरे से कोई गलती हुई है आप माफ करते हैं, बड़े डॉक्टर हैं मुझसे, सब बड़े डॉक्टर हैं, सही बात। मैं सबसे छोटा हूँ। ठीक है सर, खुश आया।